जय माता दी मित्रों। जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा दति स्वाहा स्वदा नमस्तुते। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। जय श्री राम, जय बजरंग महाराज, हर हर महादेव। मित्रों, लॉकडाउन का पालन करें, सरकार की जो एडवाइजरी है उसका पालन करें, घरों से बाहर ना निकलें। मित्रों, एक चीज़ देखो, कोरोना वायरस जो चाइना से फैला था वुहान में, लेकिन वुहान में ही फैला और उसके जो आसपास जो राज्य थे, जैसे बीजिंग थी, शंघाई था, वहाँ नहीं फैला। लेकिन चाइना से बाहर यूरोपियन कंट्रियों में फैला, हिंदुस्तान में फैला, पाकिस्तान में फैला। आज दुनिया की अर्थव्यवस्था इतनी गिर गई है कि और चाइना की अर्थव्यवस्था देखो कितनी ऊपर हो गई है। आज वो सारी दुनिया में एक्सपोर्ट कर रहा है। तो चाइना जो है इस धरती पर राज करना चाहता है, अमेरिका को पीछे धकेलना चाहता है। और अमेरिका ने भी लॉकडाउन किया नहीं, क्योंकि अमेरिका की अर्थव्यवस्था ख़राब हो जाएगी। अमेरिका भी नहीं चाहता कि मेरी अवस्था पीछे जाए। तो आप ये देखिए चाइना की कितनी बड़ी चालाकी कर रहा है। चलिए मित्रों, ये तो लॉकडाउन का मतलब, ये तो लॉकडाउन रहा। और आज नवरात्र का छठा दिन है, माँ कात्यायनी देवी का दिन है। मित्रों, जो कोरोना वायरस से बचने के लिए जो मंत्र अभी जो मैंने बोला था, जयंती मंगला भद्रकाली वाला, इसका आप जाप करें, इससे 100% इससे फ़ायदा होता है। बस जाप करने की ज़रूरत है। तो मित्रों, आज मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बताऊं। जैसे मित्रों, हम जैसे मंत्र जाप करते हैं, तो जब मंत्र जाप करते हैं, कोई भी मंत्र जाप करते हैं, चाहे संकल्प लेके चाहे बिना संकल्प लेके, तो उसमें क्या होता है, जब हम मंत्र जाप आसन पे बैठते हो मंत्र जाप करते हैं, तो मंत्र जाप करते समय अगर आपको खांसी आ जाती है या उबासी आती है या छींक आती है, तो वो मंत्र साधना खंडित मानी जाती है। वो मंत्र साधना खंडित मानी जाती है, क्योंकि हम अपने मंत्र जाप करते समय हम अपने शरीर में से विशुद्धि वायु छोड़ रहे हैं। इसलिए ये मंत्र सिद्धि, मंत्र साधना खंडित मानी जाती है। अब चूँकि हम लोग ग्रस्त हैं, हम अपना जीवन नौकरी करते, जीवन व्यतीत करते और मंत्र साधना सिद्धि साधना भी कर रहे हैं, तो ये चीज़ हमारे ऊपर लागू नहीं होती। ये चीज़ उनके ऊपर लागू होती है जो बड़े बड़े जो सिद्ध होते हैं, जो हिमालय में रहते हैं। आपको एक बात बताएं, मंत्र साधना के लिए अपना शरीर स्वस्थ रहना चाहिए। तभी ये इसीलिए ही बोला जाता है कि आपका शरीर स्वस्थ रहना चाहिए, क्योंकि आप अच्छी तरह मंत्र साधना उसको सिद्धि कर सको, साधना कर सको, मंत्र का कंटिन्यू रेगुलर जाप कर सको। आप बीच में ना खांस पाएँ, ना छींक आ पाए, ना उबासी ले पाए, इसलिए ही कहा जाता है। और मित्रों, एक बात बताऊं, हमारे भारत देश में 4 मौसम हैं, और आपने ये अक्सर देखा ही होगा कि कोई ना कोई, हर इंसान कोई ना कोई तकलीफ़ से, बीमारी से गुज़र रहा ही होता है। किसी को खांसी होती है, किसी को जुकाम होता है, और उबासी तो हर टाइम आती है, ऐसी बात नहीं कि आती नहीं, कभी भी आती है। तो हम लोग के ऊपर ये जो कानून है, जो बनाया हुआ कानून है सिद्धों का, पुराने महर्षियों का, ये हम पर लागू नहीं होता। वो इसलिए लागू नहीं होता क्योंकि देखो, हम सुबह जाते हैं, काम करते हैं, फिर रात को सोते हैं, फिर सुबह उठते हैं, मंत्र करते हैं, साधना करते हैं, फिर काम पे रहते हैं, क्योंकि हमारा जो भागा दौड़ी है ना, वो लगी रहती है। इस भागा दौड़ी के चक्कर में हमको जुकाम भी होता है, खांसी भी होता है। मौसम देखो, कभी कैसा मौसम है, कभी कैसा मौसम है, तो वो मौसम हमारा जो शरीर है वो मौसम को झेलने लायक नहीं है। और देखो आजकल खाने पीने में कितनी मिलावट हो रही है, तो इसलिए हमारा वो शरीर नहीं है जो हम उस मौसम से, उस बीमारियों से लड़ सकें। और जो बड़े सिद्ध हैं, जो हिमालय पे रहते हैं, तपस्या करते हैं, सिद्धि साधनाएँ करते हैं, उनको ये ताकत होती है, वो अपने आप को ढाल लेते हैं। उनके यहाँ कोई भागा दौड़ी नहीं होती, सिर्फ वो अपने हिमालय पे रहते हैं, सिद्धि साधना तपस्या करते हैं, तो उनको ये आदत हो जाती है और शरीर से वो पुष्ट भी होती है। कोई हमारी तरह कोई ऐसा जो बाज़ार में जो खाना मिलता है वो या राशन मिलता है उस हिसाब से खाना नहीं खाते। उनका खाना ही अलग होता है। वो उनके पास फल फूल होते हैं, शुद्ध होते हैं, ताज़ा होते हैं, तो इसलिए ये उन पर लागू होता है, हम पर नहीं। हम लोग, मैं भी खुद नौकरी करता हूँ, जॉब करता हूँ, और जो मेरे गुरु से मुझे ज्ञान मिला वो आपको बताता हूँ। तो मेरे सिर्फ कहने का मतलब ये है कि ये जो कानून है हम पर लागू नहीं होता है। हम लोग कभी, जब मैं कोई साधना करता हूँ, मंत्र जाप करता हूँ, जैसे मैं रामायण मंत्र का जाप करता हूँ, मुझे भी कभी कभी खांसी हो जाती है, तो क्या करें। अब जैसा मौसम है झेलना तो पड़ेगा ना। जो खाना बाज़ार में मिला वो तो खाना ही पड़ेगा ना।
बिना उसके तो काम चल नहीं पाएगा। अब हमें क्या मालूम कि खाना शुद्ध है अशुद्ध है, जो भी राशन में मिलता है ज़्यादातर तो हम कोशिश करते हैं कि हमको शुद्ध खाना मिले, शुद्ध राशन मिले, शुद्ध खाना मिले। कोशिश तो हमारी यही रहती है, प्रयत्न हमारा यही रहता है, लेकिन नहीं हो पाता है। जितना हो पाता है उतना कर लेते हैं। अब इस बीच भी अगर हमसे कोई त्रुटि हो जाती है मंत्र जाप करते समय, तो हम उसमें क्या कर सकते हैं, इसलिए हम ईश्वर से साधना शुरू करने से पहले ईश्वर से हम क्षमा याचना मांग लेते हैं कि हमसे कोई गलती हो जाए या कोई तकलीफ़ बाहर आ जाए, तो इसलिए हमें क्षमा करना मांग, तो इस प्रकार हम क्षमा मांग लेते हैं। चलिए मित्रों, ये एक छोटी सी जानकारी थी आपके लिए, और आगे भी मैं जानकारी लेके आऊँगा आपके लिए। ठीक है मित्रों, जय माता दी, जय श्री राम, जय बजरंग बली महाराज, हर हर महादेव।